पाठ 21 इमारतां अते पुल। राजू गर्मी दीयां छुट्टियां विच अपने दादा जी नाल अमृतसर तों ताज महल देखण लई दिल्ली विच्चों हुंदा होया आगरा जा रहा सी। ओ रेल गड्डी दे डब्बे विच खिड़की वाले पासे सीट ते बैठ गया। रेल गड्डी उच्ची उच्ची हारन मार दी छुक छुक कर दी चल पी। राजू वन सुवन्ने नजारे देख के बहुत खुश हो रहा सी। ओ रस्ते विच छोटे छोटे पिंड बड़े बड़े शहर छोटियां बड़ियां इमारतां नहरां नदियां अते लंबे लंबे पुल देख के बहुत हैरान हो रहा सी। अचानक एक वड्डी शीशियां वाली इमारत वेख के उसने दादा जी तो पुछया, दादा जी एह इन्नी वड्डी इमारत एक आदमी ने बनाई है? राजू पुत्र, किसे भी इमारत नू बनाउण लई बहुत सारे हुनरमंद व्यक्तियां दी जरूरत हुंदी है, जिन्ना नू कारीगर कहा जांदा है। दादा जी मैनू इमारत बनाउण वाले सारे कारीगरां बारे दसो। बेटा ले सुन, मैं इमारत बनाउण वाले हरेक कारीगर बारे दसदा हां। नक्शा नवीस आर्किटेक्ट, एह कारीगर एक इंजीनियर हुंदा है। एह एक कागज उपर ड्राइंग करके अते रंग भर के इमारत दा नक्शा बनाउंदा है। अज कल एह कम कंप्यूटर दी मदद नाल भी कीता जांदा है। आर्किटेक्ट इमारत मुकम्मल होण तक बाकी कारीगरां नूं सेध दिंदा है। राजमिस्त्री मैसन, एह इमारत बनाउण लई इट्टां दी चिनाई पलस्तर फर्श पत्थर अते टाइलां लगाउण दा कम करदा है। एह करंडी हथौड़ी तेसी साल कटर आदि संदां दी वरतों करदा है। मजदूर लेबरर, एह व्यक्ति इमारत बनाउण विच अहम रोल अदा करदे हन। एह हर तरह दे कारीगरां दी मदद करदे हन। एह उहनां नूं औजार संद सीमेंट बजरी अते रेता आदि फड़ाउंदे हन। इलैक्ट्रीशियन, एह इमारत विच बिजली दियां तारां दी फिटिंग करदा है, तां जो पखे एयर कंडीशन बल्ब फ्रिज टेलीविजन आदि सही ढंग नाल चलदे रहन। एह टेस्टिंग पैन पलास पेचकस अते ड्रिल मशीन आदि संदां दी वरतों करदा है। पलंबर, एह इमारत विच पानी दियां टूटियां अते गंदे पानी दे निकास लई पाइपां पाउंदा है। तरखान कारपेंटर, एह इमारत विच लक्कड़ दे दरवाजे शीशे अते जाली वालियां खिड़कियां कपबोर्ड बैड अते सोफा बनाउंदा है। अजकल लकड़ी दी थां एलुमीनियम अते प्लास्टिक दी वरतों होण लग पई है। एह आरी हथौड़ी रंदा अते मापन फीते दी वरतों करदा है। पेंटर, एह रंग रोगन करके इमारत नूं अंदरों बाहरों सुंदर बनाउंदा है। एह आम तौर ते बुरश
ਅਤੇ ਰੋਲਰ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਰੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਦਾਦਾ ਜੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਮਾਰਤ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਮਾਨ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਹਾਂ ਬੇਟਾ, ਇਮਾਰਤ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਇੱਟਾਂ, ਮਿੱਟੀ, ਪਾਣੀ, ਸੀਮਿੰਟ, ਰੇਤ, ਬਜਰੀ, ਲੋਹਾ, ਸਟੀਲ, ਪੱਥਰ ਅਤੇ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਦਾਦਾ ਜੀ, ਇੰਨੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਕਿਵੇਂ ਬਣਦੀਆਂ ਹਨ? ਬੇਟਾ, ਇਮਾਰਤ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਟ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਕੱਚੇ ਘਰ ਕੱਚੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਨਾਲ ਬਣਦੇ ਸਨ। ਹੁਣ ਪੱਕੇ ਘਰ ਪੱਕੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਨਾਲ ਬਣਦੇ ਹਨ। ਇੱਟਾਂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਰੀਕ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁੰਨ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਇਸ ਨਰਮ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਸਾਂਚੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਕੱਚੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਬਣਾ ਲਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੁੱਪ ਵਿੱਚ ਸੁਕਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਬੰਦ ਭੱਠੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਤਾਪਮਾਨ 'ਤੇ ਗਰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗਰਮ ਕਰਨ 'ਤੇ ਇੱਟ ਵਿਚਲਾ ਪਾਣੀ ਉੱਡ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਕਣ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ ਸਖ਼ਤ ਅਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਇੱਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਭੱਠੇ ਵਿੱਚ ਇੱਟਾਂ ਨੂੰ ਪਕਾਉਣ ਲਈ ਕੋਲੇ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਜ਼ਹਿਰੀਲੇ ਧੂੰਏ ਕਾਰਨ ਹਵਾ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਿਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਭੱਠਿਆਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਦਰਖਤ ਲਗਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਜੋ ਹਵਾ ਦਾ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਘੱਟ ਹੋ ਸਕੇ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਭੱਠੇ ਦੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਦੇ ਬਦਲ ਵਜੋਂ ਸੀਮਿੰਟ ਦੀਆਂ ਇੱਟਾਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ। ਸੀਮਿੰਟ, ਇਹ ਜਿਪਸਮ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਇੱਕ ਬਾਰੀਕ ਪਾਊਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਰੇਤ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇੱਟਾਂ ਨਾਲ ਲਗਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੀਮਿੰਟ, ਬਜ਼ਰੀ, ਰੇਤ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਘੋਲ ਨੂੰ ਕੰਕਰੀਟ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਕੁਝ ਦੇਰ ਰੱਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਫਰਸ਼, ਥਮਲੇ ਅਤੇ ਇਮਾਰਤ ਦੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਲੋਹੇ ਦੇ ਸਰੀਏ ਪਾਉਣ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋਰ ਵੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪੁਲ, ਅਚਾਨਕ ਤੇਜ਼ ਗਤੀ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਇੱਕ ਨਦੀ ਦੇ ਪੁਲ ਉੱਤੋਂ ਲੰਘਦੀ ਹੋਈ ਹੌਲੀ ਹੋ ਗਈ। ਰਾਜੂ, ਲੋਹੇ ਦੇ ਜਾਲ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਅਤੇ ਲੰਮਾ ਪੁਲ ਦੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਦਾਦਾ ਜੀ, ਪੁਲ ਕਿਉਂ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ? ਬੇਟਾ, ਆਵਾਜਾਈ ਦੇ ਲਈ ਨਦੀ, ਨਾਲੇ, ਦਰਿਆ, ਝੀਲ ਦੇ ਦੋ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜੋੜਨ ਲਈ ਪੁਲ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਕੀ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੀ ਪੁਲ ਦੇਖਿਆ? ਹਾਂ ਦਾਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਪੁਲ ਦੇਖਿਆ ਹੈ। ਇਮਾਰਤ ਤੋਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆਉਂਦੀ ਨਹਿਰ ਤੇ ਪੁਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦਾਦਾ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਿਸਮ ਦੇ ਪੁਲ ਕਿਉਂ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ? ਪੁੱਤਰ, ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਧਰਤੀ ਇੱਕ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਉੱਚੀ ਨੀਵੀਂ, ਪਹਾੜੀ ਅਤੇ ਨਦੀਆਂ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਆਵਾਜਾਈ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਇੱਥੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਪੁਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਸਰਚ ਟੂਲ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਪੁਲਾਂ ਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਸਮੇਤ ਰਾਜੂ ਅਤੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਬਾਂਸ ਦਾ ਪੁਲ, ਬੈਂਬੂ ਬ੍ਰਿਜ,
इस तरह के पुल पहाड़ी खेतरां विच आम लोगों द्वारा बनाए जाते हैं। ये पुल छोटे छोटे नालियां अते पहाड़ियां नूं पार करन लई सहाई हुंदे हन। यह बांस अते रस्सियां दी मदद नाल बनाए जाते हैं। इन्हां पुलां नूं किनारियां तों दरख्तां नाल बन्निया जाता है। यह पैदल आवाजाई लई बनाए जाते हैं। अजिहे पुल आम तौर ते असाम विच मिलते हैं। पत्थरां दा पुल क्लैपर ब्रिज। इस तरह के पुल नूं बनाउण लई कुछ पत्थरां नूं बीम अते कुछ नूं थमलियां दी तरह दूजे पत्थरां उपर रख्या जांदा है तां जो पानी भी वगदा रहे अते आवाजाई भी चलदी रहे। इस तरह के पुल इंग्लैंड विच मिलते हैं। चाप वाला पुल कंक्रीट आर्क ब्रिज। इस तरह के पुल सीमेंट चूने अते इट्टा दी मदद नाल बनाए जाते हैं। इन्हां नूं इमारत दी छत दी डाट वांग बनाया जाता है। ये सब तो पुराने पुल हैं। बिहार दी राजधानी पटने विच बनिया महात्मा गांधी सेतु एक चाप पुल है। लटकदा पुल जिसनों अंग्रेजी विच सस्पेंशन ब्रिज कहा जाता है। इस तरह के पुल स्टील दियां मोटियां तारां नाल बनाए जाते हैं। तारां नूं सहारा देने लई पुल दे दोवें पासे मजबूत खंभे लगाए जाते हैं। सारे पुल का भार इन्हां खंभिआं उत्ते ही हुंदा है। इस तरह का पुल उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद विच यमुना नदी ते बनिया होया है। घुमावदार पुल मूवेबल ब्रिज। इस तरह के पुल उपर अते हेठां वल घूम सकते हैं। ये दो हिस्सों विच होंदे हैं। नदियां विचों जहाज अते किश्तियां लगाउण लई पुल दे हिस्सों नूं उपर चुक दिता जाता है। जहाज दे लंघन तो बाद पुल दे हिस्सों नूं हेठां कर दिता जाता है तां जो आवाजाई शुरू हो सके। तमिलनाडु दे रामेश्वरम विच पम बन पुल इसे तरह का है। अगला पुल है पंटून पुल पंटून ब्रिज। इस तरह का पुल बहुत सारे खाली ड्रमां नूं जोड़ के बनाया जाता है। ड्रमां दे उपर लकड़ दे फट्टे रख के हल्की आवाजाई शुरू की जाती है। यह आम तौर पर हड़ां दे दिनां विच लोकां लई फौज वल्लों बनाए जाते हैं। ब्रैकेट पुल सेंटी लीवर ब्रिज। ये पुल लोहे दियां ब्रैकेटां नूं जोड़ के बनाया जाता है। इन्हां ब्रैकेटां नूं सिर्फ सिरियां ते ही सहारा दिता जाता है। रेलवे दे पुल ऐसे तरीके नाल बने हुंदे हन। हावड़ा पुल वी ब्रैकेट पुल है। सुरंग टनल पहाड़ी खेतरां विच आम तौर ते पहाड़ां नूं विचकार तो कट के आवाजाई दे लई आर पार एक गुफा बनाई जाती है। जम्मू कश्मीर विच बनी हुई जवाहर सुरंग की लंबाई 2,850 मीटर है। राजू खुश हो गया। दादा जी ने उस भले आदमी का इस जानकारी लई धन्नवाद किया। अंकल साड़ी इमारत दी नाली ते बनी हुई छोटी पुली भी
साडे लई पुल दा ही काम करदी है। मैं तुहाडे द्वारा दित्ती जानकारी अपने दोस्तां अते माता पिता नाल जरूर सांझी करांगा। दादा जी, अपने इमारत दे कोल भी सड़क दे उपर एक वड्डा पुल बनया होया है, जद कि उत्थे तां कोई पानी भी नहीं वगदा। बेटा, वड्डे शहरां विच आवाजाई दे साधना दी वधदी भीड़ नूं निजमत करन लई अते ट्रैफिक नूं घट करन दे लई सड़कां अते रेलवे लाइनां उपर ओवर ब्रिज जां फ्लाई ओवर अते जमीन दे हेठां अंडर ब्रिज बनाए गए हन। यह अंडर ब्रिज दी तस्वीर है। यह फ्लाई ओवर ब्रिज है। याद रखण योग गल्लां। इमारत बनाउण लई इट्टां, सीमेंट, लोहा अते रेत दी जरूरत पैंदी है। बहुत सारे मिस्त्री अते मजदूर दिन रात मेहनत करके इमारतां अते पुल आदि तैयार करदे हन। इट्टां नूं पठ्ठियां विच गर्म करके पकाया जांदा है। पठ्ठियां विच कोले दी वरतों नाल पैदा होए धुएं कारण हवा प्रदूषित हुंदी है। पुल आवाजाई नूं जारी रखण लई बनाए जांदे हन। We'll be right back.